बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रहीम आज के इस वीडियो में सऊदी अरब और हज उम्र से मुतालिक कुछ नए रूल्स और कवानी शामिल हैं कुछ बातें सुनकर ख़ुशी हो रही है और कुछ ऐसे रूल्स भी हैं जिनको सुनकर बहुत दुख भी हो रहा है पहले हम अफसोस और दुख वाली बात का ज़िक्र कर लेते हैं बाद में ख़ुशी वाली बात भी बताएंगे सऊदी अरब ने बैरून मुल्क से आने वाले उम्र जायरीन पर सख्त पाबंदियाँ लगा दी हैं जैसा कि सब जानते हैं कि अब दुनिया भर से मुसलमान खान काबा और मदीना शरीफ की जीारत के लिए जा सकते हैं मगर एक के बाद एक दोबारा से पाबंदियाँ लगती जा रही हैं जैसा कि अब सऊदी अरब ने यह अहकाम जारी किए हैं कि किसी भी मुल्क से 18 से 50 साल तक की उम्र के अफराद ही उम्र के लिए सऊदी अरब आ सकते हैं और उन्हें ही खान काबा और मदीना शरीफ में नमाज़ अदा करने के लिए परमिट जारी होंगे यानी अब सिर्फ जवान लोग ही सऊदी अरब हज उम्रा के लिए जा सकते हैं हरमैन शरीफ में 12 साल या इससे बड़ी उम्र के बच्चों के दाखले की इजाजत नामे का जो ऐलान हुआ था वो सऊदी अरब के शहरीों के लिए है सऊदी अरब में रहने वालों के लिए है बाहर किसी भी मुल्क से सऊदी अरब आने वालों के लिए 18 से 50 साल तक की हद मुकर की गई है यही नहीं बल्कि जो मंजूर शुदा वैक्सीन है उसकी दोनों खुराकें लगवा लें और फिर सऊदी वजारत ख़ारजा के प्लेटफॉर्म से ऑनलाइन उम्रा वीज़ा के इजरा के लिए वैक्सीन सर्टिफिकेट हासिल कर लें अरबी रोजन आकाश के मुताबिक सबसे ज़रूरी हिदायत जो सऊदी वजारत हज ने जारी की है वो ये है कि वो लोग जो बैरून मुल्क से उम्र के लिए सऊदी अरब आने की ख़्वाहिश रखते हैं वो लाइसेंस याफ्तः ट्रेवल एजेंसी से रबता करें और ये ख्याल रखें कि वो सऊदी अरब में भी किसी ट्रेवल एजेंसी से रबते में हों व रहे वजारत हज उमर ने हाल ही में बैरून ममलिकत से आने वाले ज़ायरीन के लिए उम्र और नमाज की इजाजत नामों के हवाले से एथमरना और तवकलना ऐप्स की सहूलत का ऐलान किया था एक और अहम ख़बर कि सऊदी वजारत हज उम्रा ने कहा कि सलात व सलाम और रोज़ा रसूल शरीफ में नमाज़ के इजाज़त नामे तीस रोज़ में सिर्फ एक बार जारी होंगे आकाज़ अखबार के मुताबिक वज़ारत हज उमर ने बयान में कहा कि सलात सलाम का इजाज़त नामा और रोज़ा शरीफ़ में नमाज़ का इजाज़त नामा ऐतमरना और तवक्लना ऐप्स के ज़रिए जारी होगा अच्छी खबर यह है कि वजारत हज उमर का कहना है कि मस्जिद नबवी में नमाज़ के लिए पहले से बुकिंग कराना ज़रूरी नहीं वहाँ नमाज पढ़ने के लिए इजाजत नामे की शर्त नहीं अलबत वैक्सीन याफ़्ता होना ज़रूरी है वाज रहे रहे रोज़ रसूल में जाने के लिए इजाजतनामा लेना ज़रूरी है मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ने के लिए ज़रूरी नहीं करोना वैक्सीन की दोनों खुराकें लगवाने वाले ही मस्जिद नबवी में नमाज अदा कर सकते हैं तवकलना ऐप के ज़रिए सेहत की हालत को अपडेट करा लिया जाए वजारत हज उम्रा का कहना है कि बारह बरस या इससे ज़्यादा उम्र के अफराद ही को इजाजत नामे जारी होंगे वाज रहे ये बारह बरस वाली बात सऊदी अरब में रहने वालों के लिए है बाहर से आने वालों के लिए नहीं एक और बात जो बयान में बताई गई कि जहाँ तक मस्जिद नबवी के सहनों में बच्चों को ले जाने की इजाज़त के इम्कान का ताल्लुक है तो इस हवाले से ज़ायरीन वन नाइन डबल सिक्स पर मुक़दस मसाजिद की इंतज़ामिया से राबता कर सकते हैं ये बात भी सऊदी अरब से बाहर वालों के लिए नहीं बल्कि सऊदी अरब में रहने वालों के लिए ही है कि अगर वो मसाजिद के सहनों में बच्चों को ले जाना चाहें तो मसाजिद की इंतज़ामिया से रत कर सकते हैं अल्लाह इज़्ज़त से दुआ है कि सऊदी अरब जाने के लिए पाकिस्तानियों और तमाम ममनुआ लिए भी डायरेक्ट रास्ते हमवार कर दे मजीद अपडेट्स के लिए चैनल इल्म का खजाना से मुंसलिक रहें वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया जयाकला